अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। इस वीडियो में हम देखेंगे जो 7 प्लस 8 ठीक है, इसका जो मेथड है वाईफाई आईसी का जो प्रॉब्लम होता है वो कैसे हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी जो सेटिंग वगैरह में जाके इसका वाईफाई वाला जो ये आइकन है ना, ये वाला इसको ऑन करते हैं। ये ऑन नहीं होता, ठीक है, ये हाइड रहता है। तो इसका मतलब है आईसी में कुछ प्रॉब्लम है, वाईफाई आईसी में। सो यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं। ये थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल जो है ना वो हाइड हो जाता है। सो इसे चेक कर लेते हैं। तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम आएगा तो इसका मतलब है वाईफाई आईसी आपको उतारना है और रीबॉल करके वापस लगाना है। अगर नीचे से पॉइंट टूटे हुए हैं तो वो पॉइंट भी जो है ना आपको बनाने पड़ते हैं, ठीक है। ये इस तरह ब्लूटूथ ऑन रहती है और इसके अबाउट सेटिंग में जाके इसमें चेक कर लें। इसमें इसका सीरियल भी शो नहीं हो रहा होता है वाईफाई का, ठीक है। ब्लूटूथ का शो हो रहा है, वाईफाई का सीरियल नहीं शो हो रहा। तो वीडियो मुकम्मल देखें, फिर मैं बाकी इसमें आपको बताऊंगा। इसे सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। तो इसका वाईफाई ऐसे यहाँ पे होता है, कैमरे के बिल्कुल नीचे। तो यहाँ पे ये क्रैक होता है तो दब लगती है, गिरता है तो ये प्रॉब्लम आती है। समटाइम वो पॉइंट नीचे से टूट जाते हैं और समटाइम बस रीबॉल करके लगा दे तो चल जाएगा। तो अगर चेंज करना पड़ेगा, पहले तो ओल्ड वाला आईसी ही जो है ना वो हम इसको रिपेयर करते हैं। तो अगर चेंज करना पड़े तो फिर हमें अनलॉक करना पड़ता है, अनबाउंड करना पड़ता है वाईफाई का जो नया आईसी लगा के। अगर सेम लगाएंगे, सेम वही ओल्ड वाला आईसी ही रीबॉल करके लग जाता है तो फिर हमें अनबाउंड नहीं करना पड़ता डिवाइस से। सो इस वीडियो में मुकम्मल आप देखिए। तो इसमें हम ये एक तरीका जो है ना वो मैं बता रहा हूँ इसका। तो बाकी अनबाउंडिंग वाला जो तरीका है ना वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, किसी और वीडियो में बताऊंगा। मेथड सबका सेम रहेगा। चार मॉडल आप जेन में रख लें, 7 प्लस 8 8 प्लस, इनका सेम इसी तरह का बोर्ड होता है। बाकी मॉडल्स का जो है ना वो थोड़ा सा डिफरेंस है। सो इसमें देखें आप पूरी वीडियो को अच्छे से, और इंशाल्लाह आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी इसमें। तो इसको ओपन करने से पहले मैं बाकी सारी चीज़ें आपको बताता चलूँ। तो आप सबको ओपन करने का तरीका तो ज़ाहिर बात है आता ही होगा, ऑफ कोर्स। सो जो जो भी चीज़ जहाँ से हम उतारें उसको वापस वहीं लगानी है, और उसको आप जहन में रखें। जहाँ जैसे स्क्रू हो गए, छोटे स्क्रू छोटी जगह पे, बड़े स्क्रू बड़ी जगह से, जो चीज़ जहाँ से उतारें ये एक रूल जहन में रखें, उसको वापस वहीं लगा लें, ठीक है। सो एक और चीज़, दूसरी चीज़, हीट और टेम्परेचर के हवाले से मैं आप लोगों को बताता चलूँ। जो क्विक की हीट गन है 861 DW वाली, उसमें हम इसमें जो टेम्परेचर यूज़ करते हैं वो 350 जब हम उतारते हैं आईसी वगैरह, तो 350। और एयर जो है ना वो उसमें एयर फ्लो 60 55 इस तरह यूज़ करेंगे, ठीक है। और जो नोज़ल है उसकी वो मिडल वाली, जो मिड नोज़ल होती है, छोटी दरमियानी नोज़ल, वो वाली यूज़ करेंगे। बाकी अगर आपके पास लोकल हीट गन है तो उसमें आपने 330 पे रखना है। और टेम्परेचर उसका वो जो एयर फ्लो है वो आपने 1 पे रखनी है, ठीक है। जैसे ही हीट हो फ़ौरन आपने आईसी उतारना है, ज़्यादा देर नहीं करनी। ये आपके हाथ के ऊपर होता है कि आपने आईसी जैसे ही वो हीट हो, गर्म हो जाए फुल, तो जैसे ही थोड़ी सी बबल्स निकाले साइड पे तो फ़ौरन उठा लें, ज़्यादा देर हीट ना दें। तो ये मेथड आप जहन में रखें, इंशाल्लाह आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी इसकी सेफ्टी के लिए पूरी वीडियो गौर से देखें। इसको रीबॉल कैसे करना है वो सारा मैंने किया हुआ है इसमें। बाकी एंड तक वीडियो देखें। उसमें जब आईसी उतार के पूरा वीडियो में बताया हुआ है कि स्टेंसिल पे कैसे रीबॉल करना है और कौन सी पेस्ट यूज़ करते हैं, वो भी मैंने दिखाई हुई है। तो इसमें मशीनिंग की 183 डिग्री वाली जो है ना वो जो पेस्ट है रीबॉल के लिए यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं। बाकी बिल्कुल नॉर्मल है, जैसे हम नॉर्मल आईसी उतारते हैं और रीबॉल करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में आईसी जो पेस्टेड आईसी हैं और विदाउट पेस्टेड आईसी जो नॉर्मल आईसी हैं, क्रिस्टल आईसी, इनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना एक वीडियो में बनाऊंगा, तो वो भी अपलोड करूंगा। वीडियो मुकम्मल एंड तक देखें। इसमें वाईफाई जो है ना हमने कैसे इसको रिपेयर किया है।
सो बाकी इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन मैं स्टेप बाय स्टेप थोड़ा सा साथ साथ बताऊंगा। तो इसमें जो हम जिस स्क्रैपर से इसे उतारते हैं वो वाला भी आप इसमें देख सकते हैं यूज़ जो कर रहा हूँ मैं। उससे ग्लू हमने उतारनी है। जब ग्लू उतारनी है तो उसका टेम्परेचर जो है ना वो आप जहन में रखें 280, और एयर फ्लो जो है ना वो 35-40 यूज़ करें, ठीक है। सो वीडियो मुकम्मल देखें, इसे फिक्सर में फ़िक्स कर लेंगे, लाजमी फ़िक्सर में फ़िक्स करें, किसी भी आपके पास जो भी फिक्सर है उसमें फ़िक्स कर लें। माइक्रोस्कोप के नीचे से ज़्यादा ये काम होगा आपका। सो बिल्कुल इजी है, कोई मुश्किल नहीं है। ये वाईफाई आईसी ये वाला है, यहाँ पे ये लगा हुआ है। और से आप देख सकते हैं, मैं कोशिश करता हूँ इसको थोड़ा सा जूम करूँ और आपको सारा कंप्लीट अच्छे तरीके से नज़र आ सके, ताकि जो चीज़ आप देख भी सकें और उसके बारे में इंफॉर्मेशन भी मिल रही हो तो वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। सो बिल्कुल इजी है, कोई मुश्किल नहीं है काम ये। बिल्कुल एप्पल का बिल्कुल इजी है, बस आपके पास इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, आप थोड़ा सा आपका हाथ बैठा होना चाहिए और आपको टूल्स का पता होना चाहिए कौन कौन से टूल्स यूज़ होते हैं इसमें, टेम्परेचर के लिए और नीचे फिक्सिंग के लिए और आयरन वगैरह, जो मेन जो चार एक टूल हैं, तो वो आपको पता होने चाहिए। और आप वीडियो में देख सकते हैं, मैं ये जो ग्लू रिमूवर के लिए जो मैं ये ब्लेड यूज़ कर रहा हूँ, इस तरह के ब्लेड्स आपको मार्केट्स में मिल जाएंगे। मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट वीडियो में इन चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन भी दूँ, कुछ ऐसी वीडियोस बनाऊँ। सो इस वीडियो में जो मैं ये यूज़ कर रहा हूँ ब्लेड, ये साइड से जो इसकी रिमूव कर रहा हूँ, हार्ड पेस्ट होती है ये ब्लैक कलर की, तो इसको रिमूव करने के लिए ये ब्लेड यूज़ होता है। आपने इसमें एक चीज़ गौर में रखनी है कि इसे आपने फुल ज़ोर से नीचे स्क्रैप नहीं करना, नीचे बोर्ड को स्क्रैच ना हो, ठीक है। इसे बिल्कुल नरम हाथों से, मतलब नरम नरम आपने इजीली इसे हीट थोड़ी थोड़ी देनी है और साथ साथ इजीली ऐसे नरम नरम हाथों से इसे रिमूव करना है। ज़हन में रखें एक बात बार बार कि ब्लेड जब ये यूज़ करेंगे इसे फुल बोर्ड के अंदर नहीं फिक्स करना, इसे ऊपर ऊपर से जहाँ जहाँ ग्लू है उसे नरम हाथों से आपने यूज़ करना है। ये बहुत अहम इंफॉर्मेशन है। और जब ये फर्स्ट टाइम इंसान करता है तो उसमें ये बोर्ड के अंदर ज़ोर से ऐसे स्क्रैप करता है तो बोर्ड ख़राब हो जाता है, ठीक है। लेकिन ये बात का आप लोगों ने ध्यान रखना है, तो ये बहुत ज़रूरी है। जब आप साइड से ग्लू इसकी उतारें तो आपने, और जब आप इसको यूज़ करें उठाने के लिए वाईफाई आईसी को, तो तब भी इसे सीधा बिल्कुल आराम से इजीली उठाना है। सो इस वीडियो को मुकम्मल आप देखें, ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन थी। सो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूँगा और अच्छे से बना सकूँ और आप लोगों को इसकी इंफॉर्मेशन दे सकूँ। आहिस्ता आहिस्ता ही आप सीखेंगे। जब आपके पास इंफॉर्मेशन होगा सारा उतारने का और लगाने का पता होगा तो आप लोग अच्छे से मोबाइल ठीक कर सकते हैं। कुछ भी मुश्किल नहीं होता है, एप्पल का काम बहुत आसान है, बस आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन अच्छी सी चाहिए जो बिल्कुल परफेक्ट हो। और बाकी आप वीडियो में देख सकते हैं कैसे जो है ना रिमूव होती है चीज़, वो आपको पता होनी चाहिए। सो वीडियो मुकम्मल देखें। तो इसमें टेम्परेचर मैं बार बार आपको बता चुका हूँ। ये जो अभी ग्लास रिमूव कर रहे हैं, ये पेस्ट जो साइड से रिमूव कर रहे हैं, इसमें 280 और 35-40 आप एयर यूज़ कर सकते हैं। 280 टेम्परेचर, 40 एयर, 45-40 एयर, ठीक है। और लगातार हीट भी नहीं देनी, थोड़ी सी साइड पे भी कर लिया करें। और हीट जो है ना वो जहाँ पे आप काम कर रहे हैं वहाँ पे होनी चाहिए, ये जहन में रखें। ये क्विक 861 की जो है ना वो टेम्परेचर मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी लोकल हीट गन जो होती है उसका टेम्परेचर आपका जब ये ग्लू उतारेंगे 250 पे उसको रखें, और एयर फ्लो उसका जो है ना वो बिल्कुल 1 पे या 2 पे रखें, ज़्यादा नहीं रखें, ओके। तो इजी है, बिल्कुल सिंपल है। और जब आपने आईसी उतारना है तो टेम्परेचर 350 होगा और एयर फ्लो 65-60 आप कर सकते हैं। तो इजीली जब आईसी उतर जाएगा तो फिर आपने नॉर्मली
जब अब इसने क्लीनिंग करनी है, एक तो आप आयरन से जो काविया होता है उससे कर सकते हैं, और विक से। अगर आप आयरन से नहीं कर रहे तो हीट टेम्परेचर से कर रहे हैं तो 300 और एयर फ्लो 30 पे आप इसको स्क्रैपर जो है हमारा, जिससे हम ये ग्लू रिमूव कर रहे हैं, इसी से हम क्लीनिंग भी कर सकते हैं। वो एक अलग मेथड है, वो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। आप बिल्कुल इजीली इसे आराम से साइड पे इसके ये ज़हन में रखें कि पेस्टर्स वगैरह ख़राब ना हो जब आप ये ग्लू उतार रहे हो, तो उसकी वजह से आपका फिर आईसी वगैरह नहीं चलते। और ज़्यादा बोर्ड पे स्क्रैच नहीं होना चाहिए, वहाँ पे वेज होती हैं जो कैपेसिटर से रेजिस्टेंस से आईसी में जा रही होती हैं, वो कट जाती हैं तब भी आईसी नहीं चलता, ये बात जहन में रखें। सो यही इंफॉर्मेशन है इसकी एहतियात के बारे में। बाकी वीडियो एंड तक मुकम्मल देखें। रीबॉल करने के लिए मैं बता देता हूँ, जब आईसी उतर जाएगा तो रीबॉल करने के लिए जो पेस्ट यूज़ करते हैं वो 183 वाली यूज़ होगी, मशीनिंग की या किसी की भी 183 डिग्री वाली। और उसको जब आपने रीबॉल करना है आईसी को तो 320 हीट होगी, और एयर जो है ना वो 10 या 10 रख लें, मुश्किल नहीं है, एयर 10 होगी, ठीक है। जो लोकल हीट गन है उसमें भी 300 हीट होगी, और एयर फ्लो जो है ना वो 1 पे होगा, ठीक है, या 0 पे रख लें। सो आईसी इस तरह उतारना है, ये आपने देख लिया वीडियो में, बिल्कुल इजी। सो इसको आगे नेक्स्ट रीबॉल करने का तरीका भी आपको पता चल जाएगा। आईसी को भी क्लीन कर लेना है, अगर आईसी के पॉइंट नहीं टूटे हुए, इसके नहीं टूटे हुए कोई भी, ये बिल्कुल आपको सिंपल सा क्लीन करना है और वापस रीबॉल करके दोनों को लगा देना है आईसी को। अगर टूटे हुए हैं प्रिंट वगैरह तो वो आपको बनाने का तरीका मैं नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। अभी इसमें नहीं टूटे हुए तो इसको ऐसे ही आप देख लीजिए। तो अगर आप कोई भी प्रिंट मिसिंग है तो उसको हम ZXW से देखते हैं, और उसमें देखते हैं कौन से ज़रूरी हैं, जो ज़रूरी हैं वो भी मैं आप लोगों को सारी चीज़ समझाऊंगा नेक्स्ट वीडियोस में। सो इसको भी बिल्कुल इजी हम आयरन के साथ और विक के साथ इजीली इसे क्लीन कर लेते हैं। आयरन की जो टेम्परेचर है वो 380 है, 350 360 आप यूज़ कर सकते हैं। सो इजी है बिल्कुल। वीडियो एंड तक मुकम्मल देखें और बाकी सारी चीज़ें आपको सारी समझ में आ जाएंगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।